आज चूड़ा गोटे नुआ प्रकार जलखिया बनैबी आपण आपको मात्र 15 मिनिट भितर प्रस्तुत करेंगे। ए जलखिया प्रथम आम चूड़ा को भल भाव धोईकी पानी छाणिकी 5 मिनिट पर्यंत रेस्ट होगा दबा। तापर आम तेल किसी बादाम को भाजिकी नहीं जावा। तेल रे जीरा पियाज और कंचा लंका दबा। पियाज सफ्ट भाजी गला छोट छोट कटा होता आलू दबा। आलू को कभर कर 4 ରୁ 5 मिनिट पर्यंत कुक कलापर ग्रीन मटर दबा। तापर कभर कर 3 ରୁ 4 मिनिट पर्यंत कुक करवा। ग्रीन मटर ये ऑप्शनल अच्छी। एबे आम गोटे चटनी बनैबा। गोटे बिड़ा धनिया पत्र, आधा इंच अदा, 5 ରୁ 6 पाखुड़ा रसुण और अल्प किसी पानी दे बाटी दबा। चूड़ा ये भल भाव फुली जाइए। चूड़ा लुण देकी भल भाव मिक्स करदबा। आलू ग्रीन मटर ये सीझी जाइए। एबे आम ए बाटिकी रखिथिबा चटनी स्वाद अनुसार लुण दे सबको भल भाव मिक्स कर 2 ରୁ 3 मिनिट पर्यंत कषिला आम ए चूड़ा को देदबा। मिक्स कर 2 ରୁ 3 मिनिट पर्यंत कुक करवा। तापर गैस बंद करदबा। तापर आम ए गोटे छोट चमच लेंबू रस और भाजिकी रखिथिबा बादाम दे मिक्स करदबा। चूड़ा उपमा ये रेडी हो जाइए।